Hello students, I welcome you in today's maths class. Today we are going to discuss chapter number 4, Tick Tick Tick, subject maths, class 4th. Students, today you will learn about arranging events date wise in ascending order, and second, how to read and understand manufacturing or packing date and expiry date format printed on articles. So let's start. Students, this is page number 42 of chapter 4, Tick Tick Tick. So today first we will solve some problems regarding this page and onwards. So this is about Rani's diary. She calls her friend to see her new baby sister, and you see here some of her friends are going to her house to see her sister. Children are very excited, very happy to see that little champ. Rani decides that she will note down in her diary when she first start talking, eating, walking, means Rani uski har activity ko note down karna chahti hai apne diary mein. Aur dekhiye yahan par kuch pages dikhaye gaye hain uski diary se, jo jo events usne note kiye ki kis kis tarah se changes aaye, kis tarah se uski sister ne kya kya kaam kiye, to ye sab uski diary se dikhaye gaye hain. Ab now aapko karna kya hai, क्वेश्चन इज आस्किंग यू मार्क दीज इन करेक्ट ऑर्डर ऑन मुनियाज टाइमलाइन. मुनिया रानी की सिस्टर का नाम है, तो हम यहाँ देख रहे हैं कि 5th मार्च 2005 को मुनिया का जन्म हुआ. मुनिया इज बॉर्न टुडे. ऑन 15th सितंबर 2005 मुनिया गॉट हर फर्स्ट टूथ. 10th नवंबर 2005 मुनिया सेटअप. 20 नवंबर 2005 मुनिया स्टार्टेड क्रॉलिंग. 5th जनवरी 2006 मुनिया स्टूड अप. 5th सितंबर 2005 मुनिया एट अ बनाना. 2nd फरवरी 2006 मुनिया स्टार्टेड वॉकिंग. सो ऑल दीज आर द एक्टिविटीज, और यू कैन से ऑल दीज आर द इवेंट्स विच वी हैव टू अरेंज ऑन दिस टाइमलाइन. दीज सम ऑफ द इवेंट्स आर नॉट इन असेंडिंग ऑर्डर. सो आपको यहाँ पर इनको एक डेट वाइज अरेंज करना है कि पहले क्या हुआ, फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ. चलिए शुरू करते हैं. देखिए सबसे पहले ऑन 5th मार्च 2005 मुनिया वॉज बॉर्न. देन सेकेंड इवेंट, उसके जन्म होने के बाद जो इस डायरी के पेजेस में हमें देखने को मिल रहा है, दैट इज ईटिंग बनाना. सो ऑन 5th सितंबर 2005 मुनिया एट बनाना. एंड देन 15th सेप्टेम्बर 2005 मुनिया गॉट हर फर्स्ट टूथ. एंड देन ऑन 10th नवंबर 2005 मुनिया सेटअप. एंड ऑन 20th नवंबर 2005 शी स्टार्टेड क्रॉलिंग. सिंस हेयर वी डोंट हैव द लाइन, सो मैंने इसको यहाँ पर दिखाया है कि ऑन 5th जनवरी 2006 शी स्टूड अप. एंड ऑन 2nd फरवरी 2006 शी स्टार्टेड वॉकिंग. तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि सबसे पहले मुनिया का जन्म हुआ, उसके बाद उसने बनाना खाया, उसके बाद उसको फर्स्ट टूथ मिला, फिर वो बैठने लगी और फिर वो क्रॉलिंग करने लगी, मीन्स घुटनों के बल चलने लगी. उसके बाद वह खड़ी हो गई और इस डेट में 2nd फरवरी को उसने चलना शुरू कर दिया. डियर स्टूडेंट्स, इफ़ यू look at these pages carefully, you see that only two dates are there which have different year. You see this one 2006 and 2006, and on other pages the year is same. So I have first arranged the dates according to the year 2005 and then according to year 2006. So in this way we complete this timeline in a ascending order of dates. I hope this timeline is clear to you all.
Now some questions are given on this page, page number 43. Munia got her first tooth in September. How many months old was she then? How many months have passed from March to September? So we see here, Munia was born in the month of March. I told you in early classes, the middle number shows the month. So in the month of March, she was born and she got first tooth in the month of September. So here we have to find how many months have passed. So for this, we will subtract 3 from 9. So 9 minus 3 equals 6. So about 6 months have passed. So after 6 months, she got her first tooth. तो यहाँ हम देख रहे हैं कि वो 6 महीने की हो गई थी जब उसको पहला दांत आया. Now second question, how old was Munia when? यानी मुनिया कितने, क्या उसकी एज थी जब वो उसने बैठना शुरू किया. तो हमने देखा कि मुनिया का जो जन्म है, she took birth in the month of March and she set up for the first time in the month of November. So we see here how many months have passed. So for this we will subtract 3 from 11 because 11 is for the month, number 11 is given to the month of November and 3 is given to the month of March. So 11 minus 3 equals 8 months. So hum keh sakte hain ki after 8 months Munia ne baithna shuru kiya. Now the second question, part B, she got her first tooth. Usko pehla daant kab aaya? To hum dekh rahe hain, she was born in the month of March and she got her first tooth in the month of September. So here we see how many months have passed. So 9 minus 3 equals 6 months. Means 6 महीने के बाद उसको पहला दांत आया. आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि मार्च से अप्रैल 1 month, अप्रैल से मई 2 months, मई से जून 3 months, जून से जुलाई 4 months, जुलाई से अगस्त 5 months, अगस्त से सितंबर 6 months. So इस तरह से हम देखते हैं कि 6 महीने के बाद उसको पहला दांत आया. Now question is asking you, what did she do first, walking और ईटिंग अ बनाना? तो हम यहाँ देख रहे हैं कि इन दोनों से पहले क्या है. वी सी हियर एट बनाना एंड वॉकिंग इज हेयर. सो फर्स्ट शी एट द बनाना. सो शी स्टार्टेड ईटिंग द बनाना. सेकेंड पार्ट, क्रॉलिंग और स्टैंडिंग. सो वी सी हेयर दिस इज अबाउट क्रॉलिंग एंड हेयर इट इज अबाउट स्टैंडिंग. सो फर्स्ट शी स्टार्टेड क्रॉलिंग बिकॉज दिस डेट इज falling in in the year of 2005 and this date is falling in 2006. So obviously she first started crawling. So answer is crawling. Now coming to page number 44. Rani had a pet puppy. After 2 weeks it opened its eyes. She watched it grow like this. Rani ke paas ek puppy tha. 2 weeks ke baad usne aankhein kholi और उसने उसको इस तरह से नोटिस किया. जो जो उसने नोटिस किया वो सब उसने मेंशन किया है कि आफ्टर 3 वीक्स इट गॉट इट फर्स्ट टीथ एंड स्टार्टेड ईटिंग. पपी ने का 3 हफ्ते के बाद, 3 वीक्स के बाद पपी को पहला दांत आया और उसने खाना शुरू किया. आफ्टर 4 वीक्स इट स्टार्टेड वॉकिंग अराउंड बट वॉज स्टिल वॉबलिंग. और 4 वीक्स के बाद उसने चलना शुरू कर दिया लेकिन थोड़ा सा लड़खड़ाता था. It had a full set of teeth by the time it was 7 months. और जब वो 7 महीने का हो गया तो उसके सभी दांत आ चुके थे. और 1 साल के बाद it was a grown up dog और वो एक बड़ा एक कुत्ता बन गया था. And got its own puppies और उसके खुद के भी फिर puppies हो गए थे. So question is asking you, now make a timeline of this dog's life in your notebook. जिस तरह से मुनिया की टाइमलाइन हमने बनाई थी बच्चों, इसी तरह से इसकी टाइमलाइन आपको खुद से बनानी है. नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, नोट द डिफरेंसेस बिटवीन मुनिया एंड रानीज पपी. सो हम देख रहे हैं यहाँ पे, देखिए मुनिया की टाइमलाइन और रानी की पपी की टाइमलाइन के रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चंस हैं जो हैं पूछे जा रहे हैं कि क्या डिफरेंसेस हैं. तो हियर वी सी स्टार्टेड वॉकिंग. सो मुनिया ने किस एज में चलना शुरू किया? तो उसने चलना शुरू किया अबाउट 11 मंथ्स. इसके लिए आप हम पीछे लौटते हैं. देखिए
मुनिया का बर्थ हुआ मार्च में 2005 और चलना कब शुरू किया उसने, फरवरी 2006। इसके हम देखते हैं कि मार्च 2005 से लेकर दिसंबर 2005 तक कितने मंथ्स गुजर जाते हैं हमारे, 9 months, ओके। एंड देन इन 2006 दिस इज मंथ ऑफ फरवरी, सो जनवरी हैज़ पास्ड एंड फरवरी हैज़ स्टार्टेड। सो इन दिस वे वी सी हेयर टोटल ऑफ 11 मंथ्स हैव पास्ड। सो अबाउट 11 मंथ्स हैव पास्ड व्हेन मुनिया स्टार्टेड वॉकिंग एंड हियर वी टॉक अबाउट पपी एज। सो अबाउट 4 weeks, अब यहाँ देख रहे हैं कि पपी ने चलना कब शुरू किया, तो आप यहाँ देख रहे हैं कि अबाउट आफ्टर 4 weeks इट स्टार्टेड वॉकिंग। 4 weeks में बच्चों, मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि 1 week इक्वल्स 7 days, सो इन अ मंथ वी हैव 4 weeks, सो हेयर वी कैन से 4 weeks इक्वल्स 1 month। सो करीब 1 महीने का होने पर पपी ने चलना शुरू कर दिया। एट फूड फॉर द फर्स्ट टाइम, तो मुनिया ने पहली बार खाना कब खाया था, 6 महीने पर, 6 महीने के होने पर। आप इसको देख सकते हैं टाइमलाइन पर, वापस जाइए हम देखते हैं। ये देखिए यहाँ पे बनाना खाया मुनिया ने, ये मुनिया बनाना खा रही है इन द मंथ ऑफ सेप्टेम्बर। सो वाई, बिकॉज 9 इज़ गिवन टू सेप्टेम्बर, सो जो सेप्टेम्बर की जो नंबरिंग होती है वो 9 पर आती है। सो हेयर 9 एंड दिस इज़ 3 इज मार्च, सो 9 - 3 हाउ मेनी मंथ्स, 6 months। सो करीब 6 महीने के बाद, 6 महीने के होने पर मुनिया ने खाना शुरू किया, तो आप यहाँ देख रहे हैं। और इसी तरह से पप्पी ने आफ्टर 3 weeks, तो लेस देन अ मंथ, क्योंकि 3 weeks, अभी 4 weeks अगर हो जाते तो उसको 1 महीना हो गया होता, लेकिन ये तो 3 weeks हैं, इट मीन्स 1 महीना का भी नहीं हो पाया है, वह 1 महीने के होने से पहले ही खाना शुरू कर दिया है। अब देखते हैं कि मुनिया को पहला दांत कब आया, मुनिया को पहला दांत आया 6 महीने के बाद, वो किस तरह से, देखिए ज़रा यहाँ पर, यहाँ पर है गॉट फर्स्ट टूथ, सो दिस द मंथ ऑफ सेप्टेम्बर, सो एंड दिस द मंथ ऑफ मार्च जब उसका जन्म हुआ। सो मार्च से सेप्टेम्बर तक कितने मंथ्स बनते हैं, दीज आर 6 months, सो 6 महीने के बाद उसको पहला दांत आया। और अगर पप्पी की बात करें तो पप्पी को पहला दांत, देखिए यहाँ पर आफ्टर 3 weeks ही आ गया था, इट मीन्स 1 महीना भी गुजर नहीं पाया था कि इसको पहला दांत आ गया। तो इस तरह से हम देखते हैं कि पप्पी का पहला दांत आफ्टर 3 weeks मीन्स लेस देन अ मंथ, 1 महीने से पहले ही आ गया था, और मुनिया को पहला दांत 6 महीने के होने पर आया। आई होप सोल्यूशन टू दिस प्रॉब्लम इज ऑल्सो वेरी क्लियर टू यू। नाउ कमिंग टू पेज नंबर 46, यहाँ पर कुछ बच्चे हैं जो एक लेटर लिख रहे हैं, तो आप देख रहे हैं यहाँ पर द डेट ऑफ राइटिंग द लेटर इज 1 May 2006। लिखने वाला है आतिफ, आतिफ बता रहा है कि उसके हॉलीडेज स्टार्ट हो गए हैं, कब से, आज से, और वो नानी के घर जाएगा 5 May को और वापस लौट आएगा 20 May को। उसके स्कूल खुल जाएंगे 30 June 2006 में। इसी तरह से एक दूसरा बच्चा है शबाना, दूसरी बच्ची शबाना है जो 7 May 2006 को एक लेटर लिख रही है, और इसने बताया है कि इसके स्कूल 1 June 2006 से बंद हो जाएंगे और 10 August को फिर से खुल जाएंगे। सो ऑन द बेसिस ऑफ दिस इंफॉर्मेशन वी विल ट्राई टू सॉल्व सम प्रॉब्लम्स गिवन ऑन पेज नंबर 47। दिस इज पेज नंबर 47, यू सी हेयर दीज आर द डेट्स एंड वी हैव टू राइट देम अगेन, बट इन दिस वे, हेयर वी सी द हेयर मिडल नंबर शोज द मंथ, सो इंस्टेड ऑफ राइटिंग नंबर फॉर द मंथ वी हैव टू राइट द नेम ऑफ द मंथ, सो दिस इज 5 May 2006, सो दीज डेट्स यू हैव टू राइट अलॉन्ग विद द नेम ऑफ द मंथ। सो डियर स्टूडेंट्स, इन अर्लियर वीडियो आई हैव टोल्ड यू
how to write dates in different formats. So I hope you can do it very easily. So this part of the work is given to you. You have to solve yourself. In the same way here date is written in along with the name of the month, and here we have written them in numbers. So one example is done for you, and rest of them you have to solve by yourself. Now coming to this question, how long did it take the letter to reach from Ajmer to Nagpur? लेटर को अजमेर से नागपुर पहुंचने में कितने दिन लगे ये हमें पता लगाना है. तो चलिए पहले हम लेटर देखते हैं. देखिए ये लेटर दिखाया गया है, ये अजमेर है, और अजमेर में लेटर लिखा गया 1 मई 2006 को, एंड हेयर इट इज़ रिटन देयर शबाना हु स्टेज इन नागपुर गॉट दिस लेटर ऑन 6 मई 2006. मीन्स 1 मई को लेटर लिखा गया और 6 मई को लेटर मिला. इट मीन्स 1 to 6 कितने डेज हुए, 6 days. सो लेटर टुक 6 days टू रीच फ्रॉम अजमेर टू नागपुर. नाउ हाउ मेनी डेज विल आतिफ स्पेंड एट हिज नानीज प्लेस. सो आंसर इज 15 days. ये 15 days कैसा है चलिए देखते हैं. नाउ कमिंग बैक टू द लेटर, दिस इज द लेटर हेयर. आतिफ कह रहा है कि आई एम गोइंग टू माई नानीज प्लेस ऑन 5 मई, यानी 5 तारीख को वो जाएगा, मीन्स 5 को पहुंच जाएगा, तो ये फर्स्ट डे है. एंड आई विल बी बैक ऑन 20 मई, और वो 20 को वापस लौटाएगा. इट मीन्स वो सिर्फ 19 तक वहाँ रहेगा और 20 को वापस चल देगा. सो 5 से लेकर 19 कितने डेज बनेंगे, यहाँ पर सिर्फ हमें 19 तक काउंट करना है. तो अगर 5 से 19 तक काउंट करेंगे तो टोटल डेज बनेंगे 15 days. तो इस तरह से आतिफ अपनी नानी के घर पर 15 days बिताएगा. Now coming to fill in the table. So students, you see here, this table is asking about Shabana's holiday and Atif's holiday. कि उनकी holiday कब से start हो रही है और कब तक रहेंगी और कितने number of days ये holiday रहेंगी. तो अगर हम Shabana के letter को पढ़ते हैं तो हम पाते हैं कि शबाना कह रही है कि उसके स्कूल, माई स्कूल विल क्लोज ऑन 1 जून 2006. उसके स्कूल 1 जून को बंद हो जाएंगे और 10 अगस्त को फिर से खुलेंगे. इसका मतलब ये हुआ कि 1 जून को स्कूल बंद है, इट मीन्स उस दिन से हॉलीडे स्टार्ट हो रहा है. तो जून से पहले कौन सा मंथ है, मई. सो 31 मई तक उसके स्कूल लगेंगे, इसका मतलब उसकी हॉलीडे स्टार्ट हो रही है 1 जून से. और स्कूल की रीओपनिंग कब है, 10 अगस्त, इट मीन्स 9 अगस्त तक उसके स्कूल बंद रहेंगे. तो फ्रॉम 1 जून 2006 से लेकर 9 अगस्त 2006 तक कितने डेज बने. सो हेयर वी सी दिस इज 1 जून 2006 एंड टू 9 अगस्त 2006. सो देखिए ये डेट जून की है, फर्स्ट डेट है. सो हेयर जून के पूरे 30 डेज यूज़ होंगे इसके हॉलीडेज़ में. देन जून के बाद जुलाई आता है, जुलाई में 31 डेज होते हैं, और फिर जुलाई के बाद अगस्त आता है, अगस्त में सिर्फ 9th तक छुट्टी रहेंगी. तो 9 डेज यहाँ लेंगे हम. सो इस प्रकार 30 + 31 + 9 = 70 डेज. सो टोटल ऑफ 70 डेज शी विल हैव हॉलीडेज. नाउ कमिंग टू आतिफ हॉलीडे, आतिफ के लेटर को देखते हैं. दिस इज आतिफ लेटर. आतिफ यहाँ बता रहा है कि उसकी हॉलीडेज़ आज से शुरू हो गई हैं. आज मतलब कब, ये लेटर कब लिखा जा रहा है, 1 मई 2006 को. तो आज 1 मई 2006 से छुट्टियां शुरू हो गई हैं, और उसके स्कूल कब खुल रहे हैं, 30 जून को. इसका मतलब 29 जून तक उसकी छुट्टियां रहेंगी. तो सेम थिंग वी हैव रिटन हेयर. सो हिज हॉलीडे इज स्टार्टिंग फ्रॉम 1 मई 2006 एंड हॉलीडेज़ will continue up to 29th June 2006. So here we see there are total of 60 days from this date to this date. और बच्चों दो डेट के बीच में कितने डेज बनते हैं, वो डेज काउंट कैसे किए जाते हैं, ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बता दिया है. तो आई होप ये आपको क्लियर होगा. नाउ क्वेश्चन इज आस्किंग यू हु हैज़ गॉट लॉन्गर हॉलीडेज, शबाना और आतिफ, किसको लंबी छुट्टियाँ मिली. तो हम देखते हैं शबाना को 70 डेज की छुट्टियाँ मिली, आतिफ को 60 डेज की. सो 70 इज़ मोर 60,
So Shabana is getting more holidays or longer holidays than Atif. So this is one activity for you. जैसे कि आपको भी हर साल समर हॉलीडेज़ मिलते हैं, ऑटम ब्रेक मिलता है, विंटर ब्रेक मिलता है और हॉलीडेज़ आफ्टर एग्ज़ाम ये भी मिलता है. तो जब कभी ये हॉलीडेज़ या ब्रेक आते हैं तो आपको ये सब नोट करके यहाँ पे फिल करना है. आई होप दिस पार्ट इज़ आल्सो वेरी क्लियर टू यू. नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट पार्ट. This is page number 48. On this page, we will discuss about the manufacturing date and expiry date of articles. You may see we have different articles in our surroundings. When we go to shop, we purchase different kind of things. We purchase edible items, means the food items. So packing पर उनकी expiry date, manufacturing date ये सब लिखी होती है. और जब हम कोई भी चीज़ ख़रीदते हैं, स्पेशली खाने की चीज़ या जिसकी कोई एक्सपायरी होती है, तो हम ज़रूर देखते हैं कि ये चीज़ कब पैक हुई और कब एक्सपायर होगी. कहीं ऐसा तो नहीं है जो चीज़ हम ख़रीदने जा रहे हैं वो एक्सपायर हो गई है. तो देखिए, अब हम सीखेंगे कि किस तरह से हम ये सब चेक करते हैं. इस पेज पर आप देख रहे हैं कि ऑन 15 मई 2006 चंद्रन एक शॉप पर गया बटर ख़रीदने के लिए, और बटर के पैकेट पे लिखा था कि बेस्ट बिफोर 180 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ पैकिंग. तब उसने चेक किया कि डेट ऑफ पैकिंग क्या थी. इट वाज 15 जनवरी 2006. मुझे कैसे पता चला कि जनवरी है, बिकॉज मिडल नंबर शोज द नेम ऑफ द मंथ. नंबर वन इज़ गिवन टू विच मंथ, यस इट इज़ गिवन टू जनवरी. इफ इट वॉज 3 देन इट मीन्स इट वुड हैव मीन मार्च. सो नाउ इट इज़ 01, so this is month of January. So 15th January 2006 को वो बटर का पैकेट पैक किया गया और वो 180 डेज तक सेफ है खाने के लिए. अब क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछ रहा है. इन विच मंथ वॉज द बटर पैक्ड, तो बटर किस महीने में पैक किया गया. तो बच्चों, जो मिडल नंबर होता है किसी भी डेट में वो मंथ दिखाता है, तो इसका मतलब जनवरी में वह पैकेट, वह बटर पैक किया गया. विच मंथ विल इट बी 180 days after 15th January 2006. देखिए, 180 days means what? How many months? So, 1 month equals 30 days, or you can say 30 days equals 1 month. So, 180 days में कितने months बनेंगे? So, it will be 6 months. तो 6 महीने होंगे. तो अब हमें जनवरी से 6 months count करने हैं. तो this is January. So, January के बाद 6 months अगर हम देखते हैं, तो देखिए February 1, मार्च 2, अप्रैल 3, मई 4, जून 5 एंड जुलाई 6. सो जुलाई तक, और आप कह सकते हैं कि 15 जुलाई 2006 तक वो बटर खाने के लिए सेफ है. सो कैन चंद्रन ईट इट ऑन 15th May 2006? क्या चंद्रन उसे 15 मई को खा सकता है? यस, क्योंकि अभी ये किस डेट में खरीद रहा है, मई में खरीद रहा है, और वो एक्सपायर कब होगा, जुलाई में. इसका मतलब वो अभी भी, वो पैकेट अभी भी या वो बटर अभी भी सेफ है. सो हम इसका आंसर कहेंगे कि हाँ, वो खरीद सकता है या खा सकता है. नाउ कमिंग टू दिस पार्ट, आप यहाँ देखिए कि एक कफ सिरप पर क्या लिखा था, मैन्युफैक्चरिंग डेट 703. बच्चों ये देखिए, ये जो MMYY, ये मैंने खुद अपनी तरफ से टाइप किया है समझाने के लिए कि कुछ केसेस में कुछ पैकेट्स, कुछ पैकिंग आप ऐसी पाएंगे जिसमें डेट में सिर्फ मंथ, सिर्फ दो नंबर लिखे होंगे, फर्स्ट नंबर देन ऑब्लिक साइन होगा और फिर अनदर नंबर होगा. तो बच्चों इस केस में आप हमेशा याद रखिए कि पहला नंबर जो है वो मंथ होता है और दूसरा नंबर ईयर होता है. इसलिए मैंने लिखा है MMYY. दो बार M क्यों लिखा है, क्योंकि दो डिजिट यहाँ पर शो की गई हैं, और YY इसलिए कि दो डिजिट दिखाई गई हैं. तो इस तरह की जब कभी आपको किसी भी पैकेट पर मैन्युफैक्चरिंग डेट लिखी हो या एक्सपायरी डेट लिखी हो और सिर्फ दो ही नंबर दिखाए गए हैं, ऑब्लिक के साइन से सेपरेट किया गया हो उनको, तो समझ जाइए आप कि पहला जो नंबर होगा वो मंथ शो कर रहा है और जो दूसरा नंबर है वो ईयर शो कर रहा है. सो यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग डेट है 7 3 7. किस मंथ के लिए होता है? यस, इट इज़ फॉर जुलाई. सो दिस मैन्युफैक्चरिंग डेट इज़ अबाउट जुलाई एंड द ईयर इज़ 2003. सो जुलाई 2003 में ये चीज़ बनाई गई. और एक्सपायरी डेट देखिए,
0705. सो अगेन मंथ ऑफ जुलाई, ये मंथ तो सेम है लेकिन ईयर चेंज हो गया है. ये ईयर था इनिशियली 2003 और अब ईयर है 2005. इट मीन्स दो साल गुजर जाएंगे तब तक वो चीज़ सेफ रहेगी. तो इस तरह से आपने देखा कि मैन्युफैक्चरिंग डेट जुलाई 2003 है और एक्सपायरी डेट जुलाई 2005 है. अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट मंथ एंड ईयर इज इट रिटर्न एज 050705. सो मैंने आपको अभी बताया कि जब कभी एक्सपायरी डेट या मैन्युफैक्चरिंग डेट सिर्फ दो नंबर से शो की गई है और बीच में एक स्लैश फॉरवर्ड स्लैश का साइन है, तो आप समझ जाइएगा कि पहला नंबर मंथ शो कर रहा है और दूसरा नंबर ईयर शो कर रहा है. सो ये दिस इज़ अबाउट मंथ. सो सेवन नंबर इज़ गिवन टू विच मंथ? यस, इट इज़ गिवन टू जुलाई. सो दिस इज़ अबाउट जुलाई मंथ एंड ईयर इज़ 2005. सो मंथ इज़ जुलाई एंड ईयर इज़ 2005. नाउ क्वेश्चन इज आस्किंग यू, वुड इट बी सेफ टू टेक द कफ सिरप इन सेप्टेम्बर 2005? क्या 2005 में कफ सिरप को लेना सेफ होगा? तो जवाब है नो. क्यों? क्योंकि देखिए एक्सपायरी कब की है, एक्सपायरी है जुलाई 2005 और ये बात हो रही सेप्टेम्बर 2005 की. सेप्टेम्बर तो बाद में आता है, जुलाई तो पहले आ चुका है ना, और यानी जुलाई जैसे ही आएगा, जुलाई 2005 जैसे आएगा वो मेडिसिन एक्सपायर हो चुकी होगी. उसके बाद जो भी महीना होगा, चाहे वो अगस्त हो, सेप्टेम्बर हो, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, वो एक्सपायर हो गई होगी एंड इट विल नॉट बी सेफर टू टेक. सो आंसर इज नो. चलिए इसके अलावा मैं कुछ आपको और कुछ एग्जांपल्स विद पिक्चर दिखाता हूँ जहाँ पर आपको आप इसको इजीली समझ पाएंगे कि एक्सपायरी डेट और मैन्युफैक्चरिंग डेट को किस तरह से देखा जाता है और समझा जाता है. सो लेट स्टार्ट. एक यहाँ देखिए क्या लिखा है, बेस्ट बिफोर 7 सितंबर 2011. बच्चों देखिए ये वो डेट फॉर्मेट है जिसमें आपको डे दिखाया गया है, मंथ दिखाया गया है, हियर इज़ द नेम ऑफ द मंथ वी हैव, और ईयर दिखाया गया है. तो यहाँ पे दिखाया है, ये एक्सपायरी डेट दिखाई है कि ये चीज़ 7 सितंबर 2011 तक सही रहेगी, काम करेगी, उसके बाद एक्सपायर हो जाएगी. कमिंग टू द नेक्स्ट पिक्चर, आप यहाँ देख रहे हैं कुछ, ये देखिए एक मेडिसिन दिखाई गई है, आरएक्स फार्मेसी अमोक्सिसिलिन 500 mg. तो बेसिकली आप देखिए यहाँ पे ये देखिए एक्सपायरी क्या लिखी है, 10/23/2015. तो बच्चों ये थोड़ा सा समझने वाली बात है. देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया था कि डेट फॉर्मेट डे डे एमएम और ईयर, बट यहाँ पे थोड़ा सा इंटरचेंज हो रहा है क्योंकि देखिए बीच में अब बीच वाला नंबर मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि बीच वाला नंबर क्या दिखाता है, मंथ दिखाता है. लेकिन कभी कभी इस तरह के फॉर्मेट भी आपको देखने को मिलेंगे कि मंथ शुरू में आ जाएगा और डे बाद में आएगा. क्योंकि अगर आप इसको मंथ मानेंगे तो 23 नंबर किसी मंथ को नहीं मिलता है, क्योंकि वन ईयर में 12 मंथ्स होते हैं और ये नंबरिंग जो चलती है मंथ की 1-12 चलती है. इट मीन्स आपको यहाँ समझ जाना है कि ये डे है और ये मंथ है. सो इसका मतलब 23rd अक्टूबर 2015 तक ये मेडिसिन सेफ रहेगी, उसके बाद एक्सपायर हो जाएगी. अब आप यहाँ देखिए एक एग्जांपल में और, मैन्युफैक्चरिंग डेट दिखाई है 20 जून 2017. कैसे पता चला जून? क्योंकि देखिए मिडल नंबर क्या बताता है, मंथ बताता है. सो 6 इज गिवन टू जून और एक्सपायरी डेट है 20 जून 2020. सो लेकिन यहाँ पर ईयर चेंज हो, देखिए यहाँ पे डे सेम है, मंथ सेम है, लेकिन ईयर चेंज हो गया. यहाँ पे ईयर था इनिशियली मैन्युफैक्चरिंग ईयर था 2017 और एक्सपायरी जो डेट है तो एक्सपायरी ईयर है 2020. इट मीन्स 3 ईयर्स के बाद ये चीज़ एक्सपायर हो जाएगी. इस पैकेट में देखिए यहाँ पे नेट वेट 100 ने दिखाया है और ये देखिए मैक्सिमम रिटेल प्राइस ₹29 और मैन्युफैक्चरिंग डेट वो ये दे रखी है February 2014. इट मीन्स ये कोई चीज़ है ऐसी जिसको कब पैक किया गया था, इसको पैक किया गया था February 2014 में. अगर हम इसको यहाँ पे नेम ऑफ द मंथ ना दिखाकर अगर मैं यहाँ पे फिगर्स में लिखना होता नंबर में, तो हम इसको लिखते 02/2014. एंड कमिंग टू द लास्ट एग्जांपल, यू सी हियर, हियर वी हैव, दिस इज मैन्युफैक्चरिंग डेट एंड दिस इज एक्सपायरी डेट. सो मैन्युफैक्चरिंग डेट इज 9th May 2018 एंड एक्सपायरी डेट इज 8th May 2020. इसका मतलब ये चीज़ दो साल तक ठीक ठाक काम करेगी, उसके बाद एक्सपायर हो जाएगी. तो डियर स्टूडेंट्स, आई होप दिस एग्जांपल इज़ आल्सो वेरी क्लियर टू यू और अब आप अच्छे से समझ गए होंगे
कि जब भी आपको कोई चीज़ खरीदनी है और अगर उस पर कोई मैन्युफैक्चरिंग या एक्सपायरी डेट है तो आप इसको कैसे चेक करेंगे, वो सब आपने आज के वीडियो से सीखा होगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू इन द नेक्स्ट क्लास विद अ न्यू ऑब्जेक्टिव। सो टेक केयर एंड स्टे हैप्पी।